वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को बुला रहा हूँ मोहम्मद हसीब वल्द मोहम्मद सदीक। हसीब बेटा, अगर आप रेडी हैं तो आ जाएं। शाबाश। हसीब, दूसरा टेस्ट है बेटा आपका। पिछली दफ़ा क्या स्कोर था? 50 सर। 50। वेरी गुड, शाबाश। अच्छा बेटा, एक सवाल भी आपसे मैंने पूछना है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पढ़ रहे हैं आप? यस। बेटा मुझे ये बताएं कि इस बटन का क्या नाम है और ये क्या काम करता है? ये अंडरलाइन से आगे ABC लिखा है, ऊपर लाइन है। सर, ये किसी वर्ड को कट करने के लिए इस्तेमाल होता है। अगर हम बैक स्पेस ना इस्तेमाल करना चाहिए, इसके ऊपर लाइन लगा देते हैं और इस बटन का नाम है स्ट्राइक थ्रू। हाँ बेटा, कट करने के लिए नहीं, ये किसी भी लफ्ज़ के ऊपर लाइन लगाने के लिए। उस जवाब आपका ठीक है, स्ट्राइक थ्रू इसका नाम है। रेडी है तो फिर बैठ जाएं। शाबाश। कॉपी आप मुझे ही दे दें अभी। ठीक है जी, आप हसीब को फरमाइए हसीब हमें क्या स्कोर देता है। देखते हैं हसीब का ये दूसरा टेस्ट है। शायद बेटा चल गया है सिस्टम। जी जी, गुड। हाँ, वो भी चला के देखें, कोई मसला है तो फिर मुझे बताएं। हसीब नॉर्मल पे टाइपिंग करना शुरू हो गया है। हसीब नॉर्मल पे आपने टाइपिंग की है, फिर से रीसेट करें नॉर्मल पे एक दफा। 45 आया है, मैं इसे नोट कर देता हूँ। वैसे नॉर्मल पे करना था। हाँ जी, दोबारा लॉन्ग पे करना था। लॉन्ग पे लॉन्ग पे करने चले। चलिए जी, ये लॉन्ग का स्कोर हमने नोट करना है। गुड। शाबाश। गुड। शाबाश। इधर से भी फरमाएगा, अगर स्क्रीन भी दिखाएगी जो आखिर में स्कोर आता है, तो इनकी जो है स्क्रीन हमने देखी है। खत्म होने वाला है। यस, फिर जो 45 भी वेरी गुड हसीब। इसका मतलब है कि 45 पे ही आप यहाँ पर इस कोर्स में टिके होंगे। ठीक है, 45 आपका स्कोर है। गलतियाँ आपने की हैं 21 और टाइम आपने स्पेंड किया है जनाब 1 मिनट 24 सेकंड। 1 मिनट 24 सेकंड। ठीक है हसीब बेटा, नाटा बैठ। दरमियाना स्कोर है, लेकिन पहले से थोड़ा कम हो गया है, पहले से तो ज़्यादा होनी चाहिए स्कोर। ठीक है जी, शाबाश। 45 स्कोर आया है। ठीक है जी।